फ़ोन तो आप 5-10 हज़ार 20 हज़ार का ले लेते हैं, लेकिन फ़ोन का साउंड जो है कम निकलता है ना, तो वहाँ पे काफ़ी जो है बोरिंग फील होता रहता है। किसी को बता भी नहीं पाते हैं कि मेरे फ़ोन का साउंड कम निकल रहा है, किसी को सुना भी जो है नहीं पाते हैं। कोई ऑडियो वीडियो देखते तो खुद जो है यहाँ पे समझ में नहीं आता रहा है कि उस ऑडियो वीडियो में क्या जो है हो रहा है। तो अगर आपके भी फ़ोन का साउंड कम निकलता है, तेज़ आवाज़ नहीं निकलता है, तो इस वीडियो को देख लीजिए। ये वीडियो अगर आप देख लेते हो ना, तो फ़ोन के स्पीकर साउंड को आप बिल्कुल जो है बूस्ट कर सकते हैं, 500 गुना बना सकते हैं, डबल साउंड जो है कर सकते हैं। पहले आप यूट्यूब पे एक जो है ऑडियो यहाँ पे सुन लीजिए कि कितना कम जो है साउंड यहाँ पे यूट्यूब पे जो है निकल कर आ रहा है। तो यहाँ पे हम नो कॉपीराइट का जो है म्यूजिक यहाँ पे हम प्ले किए हैं, ठीक है। नो कॉपीराइट का म्यूजिक जो है कोई भी यहाँ पे म्यूजिक हम प्ले कर देते हैं। तो ये साउंड फुल साउंड है, यहाँ पे हम वॉल्यूम से भी आपको दिखा रहे हैं कि फुल साउंड है। लेकिन एक ट्रिक है यहाँ पे, वो ट्रिक मैं जैसे ही ऑन करूंगा ना, तो ये साउंड जो है 2 गुना हो जाएगा। चलिए दिखाते हैं कि कैसे जो है 2 गुना होगा। अब हम सेटिंग कर चुके हैं, आपको मैं अभी दिखाया नहीं हूँ। अभी आप मेरा यूट्यूब पे अब देखिए, साउंड जो है यहाँ पे डबल हो चुका है। तो ये साउंड जो सुन रहे हैं ये डबल साउंड है। यहाँ पे लगता है कि स्पीकर फाड़ देगा, इतना ज़्यादा जो है साउंड मेरे फ़ोन से निकल रहा है। तो ये हम कैसे किए, आप अपने फ़ोन के साउंड को कैसे बढ़ाओगे, चलिए आपको बताते हैं। तो प्ले स्टोर पे आना है, साउंड बूस्टर के नाम से ये ऐप मिलेगा। इसको आप लोग फ़ोन में इंस्टॉल जो है कर लीजिएगा। मात्र 1 मिनट लगेगा। सेटिंग देख लीजिए कि सेटिंग आपको इसमें कैसे करना है। इसका रेटिंग काफ़ी बढ़िया है और डाउनलोड भी काफ़ी ज़्यादा है। और इसका नया अपडेट 2024 का आया है, जो कि काफ़ी कमाल का है। हर एंड्रॉइड फ़ोन में ये वर्क जो है काफ़ी आसानी से करता है। तो चलिए इस ऐप को ओपन करते हैं, सेटिंग वगैरह जो है इसका सीख लेते हैं। तो जब पहली बार आप इसको ओपन करोगे तो ये इस तरह से ओपन आपके फ़ोन में होगा। यहाँ पे ओके दबाना है, उसके बाद यहाँ पे अलाउ परमिशन मांगेगा, दे देना है। अब यहाँ पे आपको जो सेटिंग बताने जा रहे हैं उस सेटिंग को ध्यान से देखिएगा। 3 डॉट यहाँ पे दिख रहा है ना, इसके ऊपर टच करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पे मैक्सिमम एलोवेट जो है यहाँ पे 60 जो है दिखा रहा है। तो आपको क्या करना है, फ़ोन का साउंड जो है काफ़ी कम निकल रहा है, तो यहाँ पे आपको जो है 80 या 90 जो है कर देना, ठीक है। ज़्यादा साउंड करोगे तो फ़ोन का स्पीकर फट सकता है। तो यहाँ पे 80 से ज़्यादा नहीं रखिएगा। मैं आपको फिर से सजेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे आप साउंड को 80 से ज़्यादा जो है नहीं रखिएगा। 80 या जो है यहाँ पे 70 ही रखिएगा, ठीक है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा साउंड निकलता है तो यहाँ पे 80 करके रखिएगा। उसके बाद आपको बैक आना है। यहाँ पे बैक आके आपको एक और सेटिंग करना है। इस सेटिंग को आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। एक ऐड आ गया तो यहाँ पे ऐड कट कर दिए। अब इसको यहाँ पे फुल कर देना है, ठीक है। यहाँ पे 80 की है तो यहाँ पे 80 जो है फुल कर दिए। अब आपको यहाँ पे बैक आना है, हमारा सेटिंग हो चुका है। अब वही ऑडियो यहाँ पे सुनिए। तो कान फाड़ आवाज़ है, मक्खी की तरह जो पहले आवाज़ था वो आवाज़ जो है अब गायब हो चुका है मेरे फ़ोन से। यहाँ पे आवाज़ जो है काफ़ी ज़्यादा अब निकल रहा है। तो इस तरह से आवाज़ आप बढ़ा सकते हो, बिल्कुल रियल में बढ़ा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।